तुम्हें क्या हो गया? माँ कुछ बोलो, तुम चुप होकर लेट क्यों गई? तुमने ऐसा कभी नहीं किया। माँ, क्या हमसे कोई गलती हो गई? हम तुम्हें परेशान नहीं करेंगे, तुम्हारा कहना मानेंगे। हमने तो कोई गलती भी नहीं की माँ, बोलो ना, हमसे बात करो ना। चिड़िया के शरीर में कोई हलचल नहीं हो रही थी, वह प्राण त्याग चुकी थी। दोनों बच्चे आंसू बहाए जा रहे थे। बच्चे बहुत छोटे थे, इसलिए बहुत सारी बातों से अनजान थे। कुछ देर बाद उन्हें पास की डाली से भी दूसरी चिड़िया के बच्चों के रोने की आवाज आने लगी। एक चिड़ा पास